अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उस्मान गोट्स फार्म। दोस्तों आज आप और एक वीडियो देख रहे हैं इदरीस भाई का। इसमें सब जो भी बकरे आपको जो भी दिखेंगे ये सब नॉट फॉर सेल है। दोस्तों हम मुलाकात करेंगे इदरीस भाई से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इदरीस भाई ये कहाँ पे है फार्म का, आपके लोकेशन? ये लश्कर में है, अपना सोलापुर में पड़ता है। कुछ नाम वगैरह है फार्म का? फार्म का नहीं, अपन घर पे पालते हैं उसको। घर पे पालते हैं। और क्या दिखाने वाले हो आज? ये तोतापुरी दो बच्चे हैं बकरे और हाँ, दो ये आपके घर से ही है क्या आप बाहर से लाए हो? ये घर की पैदाइश है पूरे। ठीक है, क्या डिटेल्स पे है? ये 6 महीने का बच्चा है उस्मान भाई। हाँ, तोतापुरी में थोड़ा ये मुंडा है। हाँ मुंडा है। ये नॉट फॉर सेल है या फॉर सेल है? ये नॉट फॉर सेल है। अगर कोई कस्टमर लगेगा तो अच्छे रेट में देंगे? इसका अपन बेचने का तो ये नहीं है। हाँ। अगर कोई मांगता है तो दे देंगे। ठीक है, और क्या दिखा रहे हो? और एक तोतापुरी बच्चा है फुल पंच फेस। माशाल्लाह। ये भी नॉट फॉर सेल है या फॉर ये सेल? नॉट फॉर सेल है। क्या डिटेल्स पे है? ये दोनों जुड़वा है। दोनों जुड़वा है। है। हाँ ये 6 मंथ का ही है। हाँ, और ये इसकी माँ है। ये क्या डिटेल्स पे है? ये सब मुंडे ही है। हाँ नहीं, ये सिंग वाला है। ये वाला सिंग। कौन सा मेल लगा था इनको, ये ही क्या? नहीं, ये वो दूसरा था, दोस्त के पास से अपन दिखाए थे बकरा। ये फीमेल की क्या डिटेल्स है? ये भी फिलहाल 6 दांत पे है। हाँ, दो बार बच्चा दे चुकी है। तीसरी बार लोडेड है 2 महीने। पंच फेस में माशाल्लाह। उधर एक है, सो जाते एक फीमेल है। ये ओरिजिनल है या क्रॉस में? ये तोतापुरी क्रॉस हो जाते हैं। तोतापुरी क्रॉस। हाँ माशाल्लाह। ये फॉर सेल है या नॉट फॉर सेल? है। ये भी नॉट फॉर सेल है। और ये जो अपन मेल काटे थे वीडियो, इसका अपन सिंगल वीडियो भी बनाए हैं। इस हाँ, ये फॉर सेल है बकरा बड़ा। इसकी भी और एक बार डिटेल्स बताओ ना। ये 6 दांत पे है। हाँ, इसकी वजन है इसका 60-70 kg। हाँ, और 38 हाइट है। हाँ 38। हाँ 38। इसका क्या प्राइस है? इसका अपन 36,000 रुपये बोले हुए हैं। हाँ अगर कुछ कम भी हो जाएगा। ठीक है इंशाल्लाह। ट्रांसपोर्ट ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है ना शोलापुर से? एक बार आपका नंबर बताओ ना। 9130554898। एड्रेस कहाँ पे आता है? ये लश्कर में पड़ता है, 7 रस्ते के नज़दीक सोलापुर में। ऐसा क्या? ठीक है दोस्तों, ये वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।